है। जैसे कि देख सकते हैं हम लोग BMW में सवारी कर रहे हैं। हमारे BMW देखोगे, ये देखो हमारे BMW है गाइज। तो देख सकते हैं हमारे BMW में हम लोग है। एंड वहाँ पे जो है ना वो घनौरवा है वो। अगर चाहिए आप लोगों को तो 100 रुपये भी मिल जाएगा गाइज। 100 रुपये बस, प्राइस बहुत लो है एंड 100 रुपये मिल जाएगा। ठीक है गाइज। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं गड़ीमरी की सक्सेस के बारे में। उसका नाम है कल्लू डॉन और वो लेगा, ज़्यादा नहीं लेने वाला 50 रुपये बस, ज़्यादा नहीं लेने वाला। अब पहले हद्दे क्या लेन से मैं हेल्पर करता लेन से मैं हेल्प देखे कंटेंट